डॉक्टर बोलता है प्रिया एकदम खतरे से बाहर है, आप बेफिक्र रहो। तभी टीचर और मम्मी बोलते हैं आपका बहुत शुक्रिया। तभी एक आदमी बोलता है तुम लोग कैसे टीचर हो, तुम अपने एक स्टूडेंट को नहीं संभाल पा रहे हो, आखिर स्कूल में हो क्या रहा है। तभी लड़की के मम्मी बोलते इनमें टीचर लोग क्या गलती है। तभी एक बोलता है पहले हम लोग को प्रिया से मिलना पड़ेगा, उससे पूछेंगे आखिर क्या हुआ, तुम छत से क्यों कूद गई, तुम्हें किसी ने दबाव दिया। तभी एक बोलता है यहाँ हल्ला करने से कुछ भी नहीं होगा, हम लोग को पहले चलकर प्रिया से बात करना चाहिए। तभी एक बोलता है हाँ ठीक है, और वहां से तीनों चले जाते हैं। तभी यह टीचर बोलती है आखिर ये है कौन लोग, और यह तीनों लोग अस्पताल में पहुंचकर एक डॉक्टर से पूछते हैं प्रिया इसी अस्पताल में एडमिट है क्या। तभी डॉक्टर हाँ ठीक है मैं देखती हूँ, और डॉक्टर बोलती है इसी हॉस्पिटल में एडमिट है प्रिया।